बाद आप सब लोगों से मुझे मुलाकात हुई है। मैं कुछ समय तक वीडियो नहीं बना सकती थी, तो आज मैं अपना नेक्स्ट वीडियो शुरू करनी हूँ। तो इस वीडियो का नाम ये है। इस वीडियो में मैं आपको मेरे टॉयज़ दिखाऊंगी। बहुत सारे टॉयज़ है, तो चलिए एक एक करके देखते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और हाँ गाइस, एम करते हैं 5000 लाइक्स के लिए। प्लीज़ कर दीजिए, प्लीज़ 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 कमेंट तो ज़रूर कीजिए। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, प्लीज़ ज़रूर करिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब। तो चलिए अब शुरू करते हैं। तो नंबर 1 टॉय में चलते हैं। ये मुझे मेरे बचपन में मिला था, ठीक। ये है लैपटॉप, देख सकते हैं। बहुत मुझे बचपन में मिला था ये, जब मैं ABCD लर्निंग कर रही थी तब मुझे मिला था। देख सकते ये वही लैपटॉप है। बाय बाय। तो ये था मेरा लैपटॉप जो मुझे मिला था बचपन में। अब मैं आपको दिखाऊंगी मेरा फ़ोन का कलेक्शन। तो चलो देखते हैं। मैंने फ़ोन का कलेक्शन इसमें रखती हूँ। 3 फ़ोन से ज़्यादा नहीं है। इधर एक, तो इधर है ये सबसे बड़ा फ़ोन है, ठीक है। ये एप्पल का है, ये एप्पल का फ़ोन है, मुझे बहुत पसंद है ये है सैमसंग का। ये पिंक फ़ोन है, बारबी का है। और लास्ट है ये छोटा, ये भी मुझे बहुत पसंद गेम है। तो ये टॉयज़ तो आपने देख लिया। अब आता है ये बहुत अच्छा है। ये मेरे पापा ने मुझे सरप्राइज़ दिया था, देख सकते हैं। मैंने इसे रनिंग करते हैं, ठीक है। इसे मैंने और डेकोरेट किया है। मैंने इसके बालों पे मैंने कलर कराया। तो अब आते हैं, मैंने ये 2 दिन पहले ख़रीदा था। ये मेरे डॉल्स है, ठीक है। एक एक करके मैं आपको दिखाऊंगा। ये देखिए, ये एक है। चलिए दूसरे में चलते हैं। ये वाला एक है। और लास्ट में है ये 3 डॉल्स आप किसी भी स्टोर से ख़रीद सकते हैं। ये आपको ज़्यादा नहीं पड़ेंगे। ये मुझे पड़ा था 180 का, ज़्यादा नहीं है। आप इन तीनों डॉल्स को एक साथ खरीद सकते हैं। अब मैं इनको साइड में रखती हूँ, दूसरे में चलती हूँ। ये तो आप सब जानते हैं क्या है, पज़ल है। बहुत लोगों ने इसको खेला भी होगा, मैंने इसको खेल लिया है। मैं आपको दिखाऊंगी कितने सारे पज़ल्स देखिए। इसमें इतने सारे पज़ल्स थे, ठीक है। इन्हें सॉल्व कर लिया है। अब है ये तो हमने देखा ही होगा, मेकअप किट है। इसके अलावा मेरे पास बहुत सारे टॉयज़ हैं। ये देखिए, ये है मेरा टॉयज़ का बक्सा। ये करके दिखाऊंगी। तो पहला कैटेगरी है, ये है वो गेम जो ऐसे रखते हैं ना, ऐसे ये बोतल हम रखते हैं, फिर इसको बॉल से मारते हैं, जो वही वाला गेम है। अब ये क्या है, ये है मेरा बारबी डॉल्स का कलेक्शन। बहुत सारे बारबी डॉल्स, इसके एक्सेसरीज, साइकिल्स वाइकिल्स, बहुत सारी चीज़ें, ठीक है। उसके बाद इस पैकेट के अंदर है किचन से, इसके अंदर किचन की सारी चीज़ें हैं। मैं खोलता हूँ। इसके बाद है ये वाला, ये भी मुझे गिफ्ट किया गया था। ये एलिफेंट है और वो ट्रैक बनाकर ये एलिफेंट उसके ऊपर चलता है। फिर मेरे पास है मेरा डॉक्टर सेट। अगर आप चाहते हैं कि मैं एक डॉक्टर का वीडियो बनाऊँ तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। ये डॉक्टर सेट, और इस पैकेट के अंदर है मेरे छोटे छोटे खिलौने, क्योंकि डॉल हाउस की चीज़ें हैं। और मेरे पास है डॉल्स, ये कुछ बड़े बड़े डॉल्स। ये छोटा है, कुछ बड़े बड़े डॉल्स हैं। और इसके अंदर है पज़ल है, देख लीजिए, बारबी का पज़ल है। इसका बक्सा खो गया था इसलिए
ये भी है और है जो शूज़ है इसके अंदर, ठीक है। ये मेरे नहीं है, ठीक है, मेरे शूज़ है। और ये बोर्ड है, ये तो आप सबको पता ही होगा। और एक है, ये है बबल्स और है मेरा डोरेमोन। तो इस बक्से में तो यही था। अब चलते हैं आगे, बढ़ते हैं आगे क्या क्या है। तो मैं इसको ज़रा बंद कर देता हूँ और अब मैं ले चलूँगा आपको आगे। तो आगे मेरे पास है मेरा कैरम बोर्ड, ये है इसके कॉइन, ये है मेरा बार्बी का कैरम बोर्ड, देख सकते हैं। इसके पीछे लूडो भी है, देखेंगे, देखिए इसके पीछे लूडो है। तो अब कुछ और मेरे पास टॉयज़ हैं, मैं आप सबको वो दिखाऊंगी। इसके अलावा मेरे पास बहुत सारे टॉयज़ हैं। तो चलिए चलते हैं। ये है मेरा टेडी बियर, देख सकते हैं। और ये है मेरे पास एक डॉल है ऐसा। उसके अलावा भी मेरे पास ये मेरी एक और डॉल है, देखिए। और है मेरे पास मेरा पियानो, ये देखिए मेरा इलेक्ट्रिकल पियानो है। तो गाइस यही था मेरा वीडियो। तो आज के लिए बस इतना ही। तो मैं मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। तो अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक कीजिए और शेयर भी कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को। और हाँ बेल आइकन तो ज़रूर दबा के रखना उसको, प्लीज़। ओके बाय।